एकत्र येतील असं जात होतं अनेकांनी प्रयत्न केले आता असं वाटतय का की जी कटुता आहे ती आता संपुष्टात आलेली अमित अगदी एवढी जहरी टीका केलेली आहे ते सगळे मतभेद ती सगळी टीका विसरून पुन्हा एकत्र येणं या शक्यता कितपत वाटत आहे ही रक्ताची नाती आहे माननीय बाळासाहेबांनी वारंवार रक्ताची आहे मैत्रीची नाती आता कुठे राज ठाकरे आणि त्यांचं मन मोकळ केलं त्याच्यावरती माननीय उद्धवजींनी प्रतिसाद दिला इथेच थांबा आणि वाट पाहू पुढे मी आता अटी बघा त्या अटी नाहीये त्या भावना आहेत की महाराष्ट्राचे जे शत्रू आहेत त्यांच्याशी संबंध ठेवू नये ठेवता कामा नये त्यांना आपल्या घरात स्थान देता कामा नये हे महाराष्ट्राचे शत्रू आहेत ज्यांनी मराठी माणूस महाराष्ट्र आणि बाळासाहेब ठाकरे यांची मराठी माणसासाठी स्थापन झालेली शिवसेना याच्या पाठीमागून वार केलेल्या लोकांना आपल्याकडे स्थान असता कामा नये ही अट नाहीये है आपको छत्रपति शिवाजी महाराज के सामने आपकी कसम खानी होगी कि आप किसी से अलग में मिलेंगे नहीं आप बीजेपी को समर्थन नहीं करेंगे और एक नाथ शिंदे को भी समर्थन नहीं करेंगे तो क्या माइनस बीजेपी माइनस एक नाथ शिंदे आने वाली जो अगर कोई बीजेपी हम मानते हैं आज की बीजेपी महाराष्ट्र की नंबर वन शत्रु है दुश्मन है आज की बीजेपी की मैं बात कर रहा हूं जिस तरह से अमित शाह ने बाला ठाकरे जी की शिवसेना को तोड़ा है अपने स्वार्थ के लिए और महाराष्ट्र को कमजोर करने शिवसेना को तोड़ दिया और वो जो टुकड़ा है वो इतना शिंदे के मुंह पर फेंका अब वो खा रहा है उस, उसी का ही खा रहा है ऐसे लोगों को हम अपने घर में जगह नहीं देंगे ना उनसे बात करेंगे ना उनके साथ पानी पिएंगे ये हमारी भूमिका है ये महाराष्ट्र स्वाभिमान की भूमिका है क्या होगा ज्यादा से ज्यादा हमको सत्ता नहीं मिलेगी ना नहीं मिलेगी लेकिन स्वाभिमान से हम कोई तड़दोड़ या कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे तो हमारे यही एक मांग है कि आप उनसे किसी प्रकार से अगर संबंध नहीं रखते हो इस प्रकार का वचन महाराष्ट्र की जनता को छत्रपति तो शिवाजी महाराज जी के सामने देते हैं तो जरूर हम आपसे बात करेंगे देखिए राज ठाकरे जी ने अपनी बात रखी है राज ठाकरे जी ने कहा है कि अगर कोई जिले सिक्के हमें है तो भाई में तो हम मैं कोई ईगो नहीं रखूंगा और दूर करूंगा महाराष्ट्र के हित के लिए उसके ऊपर उद्धव ठाकरे जी ने कहा है हम भाई है हमारे में कोई गिले शिकवे नहीं है अगर है तो मैं मिटा दूंगा लेकिन एक ही बात है जिससे हम महाराष्ट्र के दुश्मन मानते हैं शिवसेना के दुश्मन मानते उस उसको अपने घर में आप जगह मत देना उनके साथ खाने पीने को मत बैठना यह अगर मंजूर है तो जरूर हम बात करेंगे बस ओके okay. बघा <laughs> मी सकारात्मक आहे स्वतः आणि आम्ही पाहतो आता की तुमच्या तुम्ही जी साध घातली त्याला आम्ही प्रतिसाद दिला आता कोण काय म्हणते हा त्यांचा प्रश्न आहे हा त्यांचा प्रश्न चला